राधे सबको। मेरे को अस्थमा की प्रॉब्लम थी बहुत दिन से, तो अब मैं केवल 4-5 दिन इनका ट्रीटमेंट लिया है और मैंने एक बार भी इनहेलर नहीं लिया। भगवान इस संस्था को अच्छे से चलाए ताकि ऐसे जैसे मेरा कल्याण हुआ सबका कल्याण हो। तो पहले आप कितने टाइम तक पंप ले रहे थे? कितने दिन में ले रहे थे? मैं एलर्जी के हिसाब से लेती थी, कई बार तो रोज ही लेना पड़ता था, कई बार एक दिन छोड़ के भी लेती थी। अब तो 5 दिन हो गए। तो अभी तक नहीं लिया? अभी तक नहीं लिया। चलो, बहुत बढ़िया। बीपी, शुगर, फैटी लिवर जैसी बीमारियों को करे रिवर्स बिना किसी दवा के। अब आप भी बिना किसी दवा के अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। खान पान में बदलाव करके आप किसी भी बीमारी से आराम पा सकते हैं। आज ही स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबर पर कॉल करें और वीडियो कंसल्टेशन के जरिए हमारे डॉक्टर से अपनी बीमारी के अनुसार डाइट प्लान प्राप्त करें।